किसान बना जमीदार रामु नाम का एक गरीब मज़दूर किसान था उसके पास जमीन का एक छोटा सा टुकडा था वो भी बंजर जमीन थी इसलिए अपने परिवार का और अपना पेट पालने के लिए उसे दूसरों के खेतों में मजदूरी करनी पड़ती थी कड़ी मेहनत के बाद भी कभी कबार दो वक्की रोटी भी नहीं मिलती फिर भी मुझे अपनी मेहनत और भगवान पर पिश्वास है यही आशा है कि एक नएक दिन भगवान के कृपा दृष्टी मुझे पर जरूर होगी इतने कश्च में भी वह भगवान का सुमिरन हमेशा करता था और दिन की शुरुवात करता था एक दिन उसके गाउं में बहुत बड़ा आकाल पड़ गया पेड, पौथे, खेड, सब गर्मी की वजह से जैसे जल रहे थे कूए, नधियां भी सूख चुकी थी बहुत सारे लोग अपने घर और जमीन छोड़ कर आसपास के गाउं में जाने लगे जब पानी ही नहीं है तो कैसा काम? कल से काम पर मताना, मुझे माफ कर दो मालिक ने भी उसे काम से निकाल दिया पर रामु ने अभी तक हार नहीं मानी उस रात रामु और उसका परिवार भूखे पेट्स हो गया गहरी मीन में जाने के बाद रामु के सपने में स्वेम भगवान आये और कहने लगे अब ध्यान से सुनो, तुमारे घर के पीछे जो तुमारी बंजर जमीन में कुवा है उसे और गहरा खोदो, तुम्हे पानी ही पानी मिलेगा पर ध्यान रहे, ये कुवा कोदते कोदते तुम्हे डल जाने वाली बहुत चीजे सामने आएंगी पलालश दिल में मतला ना, बस अपने लगन से खोदते रहना ऐसा कहकर भगवान अद्रिश हो गए, रामू की आँख खुली उसने अपने परिवार को यह बात बताई हम सब आपके साथ हैं, हम बादा करते हैं और सब कुआ खोदने लगे, सबसे पहले रामू की पत्नी को सूने का घड़ा मिला वह कहने लगी, यह बहुत है, गुजारे के लिए, चलो यहां से बगवान की बात याद है न? पिर सब खोदने लगे, ऐसे ही दो तीन चीज़ें और मिली पर कोई नहीं रुका, सब खोदते रहे पसीने से लटपत हो चुके थे, तभी आखिर में एक बड़ा पत्थर मिला अरे ज़रा सब मिलके जोर लगाओ सबने ताकत से उस पत्थर को हटाया, और सच में पानी का ज़रना निकल गया रामु के दिल में खुशी समाय नहीं समा रही थी देखते ही देखते कुवा भर के बहने लगा ए भगवान, तरी लीला अप्रम पार है जो गाओं वाले रामु को कुवा खोदता देख हस रहे थे, सबने रामु को धन्यवाद दिया पूरे गाओं ने मिलकर रामु को जमीन का एक बड़ा असा तुकड़ा बक्षीश के तौर पर दिया अब चारों तरफ हर्याली चाय थी भगवान के नाम का रामु ने खेत में ही एक बंदिर बनवाया हे भगवान एक बंदर जमीन में महनत की और पूरे गाओं का भला कर दिया और आपके जुआ से एक मजदूर सच में जमीदार बन गया महनत लगन और भगवान की शद्धा से हर मुश्किल आसान होती है झाल